अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। मेरा रिदा फन फूड यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ एक तहारी की रेसिपी शेयर करना चाहते हैं। रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं तो ये बहुत टेस्टी होती है, इसलिए हम लोग देख लेते हैं हमें इसमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। चलें फ्रेंड्स, लेट स्टार्ट। यहाँ हमने राइस लिए हैं, ये हमने बासमती राइस लिए हैं ½ kg, और इसमें ये ब्लैक वाली काली दाल ये हमने 1 बाउल लिए। ये हमने इसमें धो के आधे घंटे से भीगे हुए रखे थे, हमने इसे यहाँ पर रख लिया है। और एक मीडियम साइज़ की प्याज लिए हैं, इसको हमने रफली चॉप कर लिया है। हमने यहाँ टमाटर लिया है एक, इसको भी हमने चॉप कर लिया है। अदरक लिया है और 3 से 4 हरी मिर्च लिए है। नमक स्वाद अनुसार। हमने आलू लिए हैं यहाँ पे 2, इसको हमने इस तरीके से देखिए कट कर लिया है। और हमने यहाँ अपने कुछ मसाले लिए हैं, ये देखिए, इसमें कि लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, सौंफ का पाउडर, ज़ीरा, धनिया पाउडर और हमारा गरम मसाला। तो फ्रेंड्स, हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ हमने अपना कुकर लिया है, इसमें हमने बड़ा वाला 1 टेबल स्पून ऑयल का डाला है। हमने यहाँ मस्टर्ड ऑयल डाला है, ज़्यादातर मस्टर्ड ऑयल यूज़ करती हूँ। तो हम इसको स्टार्ट करते हैं बनाना। स्टार्ट करो। तो यहाँ पे हम पहले ज़ीरा डाल लेते हैं। यहाँ हमने ज़ीरा डाल लिया है। फिर यहाँ पे हमने अपने प्याज डाल लिया है। इस तरीके से हमने इन्हें अच्छे से गोल्डन ब्राउन करना है। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है, बहुत ज़्यादा, और ये इजीली झटपट बन भी जाती है और ये खाने में भी बहुत अच्छी होती है। फ्रेंड्स, मेरे पेज को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। आप लोगों की दुआओं की मुझे बहुत ज़रूरत है, ताकि मैं इसी तरीके से अपनी वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करती रहूं। मेरा हौसला इसी तरीके से बढ़ाए। ये देखिए, अब हम इसे अच्छे से ब्राउन कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, ये देखिए हमारी ब्राउन होने लगी है, गोल्डन ब्राउन। अब हम इसमें अपने मसाले डालेंगे। 1 टेबल स्पून हम हल्दी पाउडर, 1 टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, और जितना तीखा आपको पसंद हो आप उतना डालिए। 1 टेबल स्पून सौंफ का पाउडर, 1 टेबल स्पून धनिया पाउडर और ½ टेबल स्पून गरम मसाला पाउडर। इस तरीके से हमने डाल दिए, इसको हम अच्छे से भून लेते हैं। ये देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है। अब हम इसमें अपने ये हमने आलू रखे हैं धो के, अब ये भी हम इसमें अपने डाल लेते हैं। ये देखिए, ये भी हमारे डल चुके हैं। अब हम इसमें अपने टमाटर जो हमने चॉप किया था ये भी हम इसमें डाल लेते हैं। और ये अदरक ये भी डाल लेते हैं। और लाल मिर्च, ग्रीन, ये हमने हरी मिर्च जो डाली है, सॉरी, ये भी इसमें कट कर लेते हैं। अब हम इसको अच्छे से भूनेंगे, ताकि जो हमने मसाले डालने हैं उसका जो कच्चापन है वो दूर हो जाए। फ्रेंड्स, आप लोगों का प्यार है जो मैं यहाँ तक के लिए पहुँची हूँ। 52 सब्सक्राइब हो गए हैं, माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे फ्रेंड्स, इसी तरीके से आप मुझे प्यार करते रहें, मोहब्बत करते रहें, इसी तरीके से मेरा साथ देते रहें, तो इंशाल्लाह मैं अपनी वीडियो इसी तरीके से अपलोड करती रहूँगी। तो फ्रेंड्स, ये देखिए कितना अच्छा सा भून रहा है। चावल हम बासमती लेंगे तो हम इसको ना आधा घंटे पहले ही भिगो लेंगे, ताकि ये बहुत अच्छे से हो जाए और ये बहुत अच्छे खिले खिले बने। और थोड़ा सा और स्पाइसी करने के लिए यहाँ मैं
ये मैंने ग्रीन चटनी ली है। मैंने इसमें लाल मिर्च, हरी मिर्च, हरा धनिया, लहसुन का पेस्ट इसी तरीके से मैंने इसके अंदर डाली। ये मैंने पहले ही बना के रखा हुआ था, ये मैंने इसके अंदर ऐड कर लिया है। तो देखिए हम बहुत अच्छे से चलाएंगे और हम यहाँ पे 1 टेबल स्पून सॉल्ट लेंगे। ये देखिए 1 टेबल स्पून हम इस पर सॉल्ट डालेंगे। सॉल्ट हमें जितनी भी ज़रूरत हो हम उतना ही डालें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। ये देखिए फ्रेंड्स हमारा कितने अच्छे से भुनने लगा है और ये हमारा देखिए तेल भी ऊपर आने लगा है। ये देखिए और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। अब हम इसको अच्छे से भून गया है हमारा, तो अब हम इसमें राइस डालेंगे। ये देखिए अब हमने इसमें अपने राइस डालने जा रहे हैं। इसको हमने अच्छे से धो लिया था, अब हम इसमें अंदर ऐड कर। ये देखिए हमने इसमें अपने राइस डाल लिए। अब हम इसमें, मैंने ये 2 कटोरी लिए थे ये वाले राइस, और मैं इसी में से अपने 2 कटोरी बाउल पानी के डाल दूँगी, ताकि इसमें हमें भीगे हुए भी हैं तो इसलिए हमें ज़्यादा पानी नहीं डालना चाहिए। तो ये हमारे 2 बाउल हमने डाल दिए। बस हम इतना ही पानी रखेंगे, हम ज़्यादा नहीं डालेंगे फ्रेंड्स, क्योंकि ये हमारे ऑलरेडी हाफ एन आवर से भीग रहे हैं, तो इसलिए अब हमें इन्हें ज़्यादा नहीं भिगाना है। देखिए अब हम इसकी लीड लगा देंगे और फिर उसके बाद हम उसे 3 विसिल के बाद हम इसे लो फ्लेम पे कर दें और फिर उसके बाद हम चेक करें। ये देखिए हमने इस तरीके से इसकी लीड लगा दी है। अब हम इसका 10 मिनट से 15 तक वेट करेंगे। विसिल 3 लग के हम लोग इसे लो फ्लेम पे कर देंगे और दम पे कर देंगे। फिर 5 मिनट के बाद हम इसको खोल के देखते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स हमारी 3 विसिल हो गई है। अब हम इसकी फ्लेम को लो पे कर देंगे। 2 से 3 मिनट हम रखेंगे, फिर हम इसको खोल के सर्व करेंगे। फ्रेंड्स हमने यहाँ तहारी के लिए हमने यहाँ पे रायता सर्व करना है, तो हमने देखिए इसमें खीरा, गाजर, प्याज और टमाटर, इसको हमने बारीक चॉप कर लिया चॉपर में, और हरा धनिया ये देखिए कितने अच्छे से हमने इसे बहुत ही फाइनली चॉप कर लिया है। अब हम ये इसके साथ खाते हैं तो बहुत टेस्टी होता है। अब हम इसमें अपनी दही ऐड कर देंगे। ये देखिए हमने इसमें दही ऐड कर दी है, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर ये रायता बहुत टेस्टी लगता है तहारी के साथ। आप इसे वैसे भी कोई भी बिरयानी बना रहे हो या मटर पुलाव बना रहे हो, कोई भी राइस भी ले रहे हो, इसके साथ बहुत अच्छा होती है। दाल चावल के साथ भी ये बहुत टेस्टी होता है। अब इसमें हम थोड़ा सा मसाला डाल देते हैं। इसमें हम थोड़ा सा वो डालते हैं ज़ीरा, भुना हुआ ज़ीरा, और इसमें हम ग्रीन चटनी का जो हमने अपना पेस्ट बना रखा है थोड़ा सा देखिए ये डाल देते हैं। इसको मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए तो हमारा रायता भी तैयार है और हमारी तहारी भी तैयार है। तो चलें अब हम इन सब चीज़ों को सर्व करते हैं। सो फ्रेंड्स हमारी तहारी बन के रेडी है। ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है देखने में, कितनी टेस्टी, और इसके राइस भी देखिए एकदम अच्छे से खिले खिले हो गए। और यहाँ हमने रायता भी आपके साथ शेयर करा है, वो भी हमने सर्व कर लिया। तो अब हम इसकी थोड़ी सी गार्निश कर देते हैं हरा धनिया से, और आप इसको एंजॉय करें। बहुत यम्मी होती है और आप इसको एकदम अच्छे से एंजॉय करें। और प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करना ना भूलें और दुआओं में याद रखें। और इतनी टेस्टी रेसिपी को पसंद आए तो अपने किचन में ज़रूर ट्राई करें। अल्लाह हाफिज़।